मैं तो बताऊँ तेरी ये जो आवाज़ है ना वो कैसे सही होगी। एक हॉट किस चाहिए तो ये मैं बताऊँ, किस कर। अरे चले जाओ ना यार, तू ऐसा क्या, तुम्हारा जादुई किस है? बॉडी में हीट पैदा होती है, हीट। उस हीट और गर्मी से तेरा गले की जो वो ठंडा क्या है जब बाहर निकल आएगी, ठीक है। तुम जाओ अपनी हीट लेकर गए यहाँ से। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों ने देखा कल के प्रैंक में या परसों के प्रैंक में कि उसकी तबीयत ख़राब है, गला बैठा हुआ है। तो देखो उसको और कुछ चीज़ में परेशान तो कर नहीं रहा मैं, उसकी गले की ना आवाज़ जो है उसका मजाक उड़ाऊँगा। देखो अगर किसी को बुरा लगे बुरा मत मानना, आप भी करते होंगे कि जैसे आपकी वाइफ है या गर्लफ्रेंड, उसकी आवाज़ जब बैठे आती है और फिर भी वो बोले, मतलब क्योंकि रंजना की आदत है, वो फिर भी कुछ ना किसी चीज़ में टोकती है, बोलती है, तो हंसी तो आ ही जाती है। क्यों कि देखो एक तो तरफ गला बैठा हुआ है ना, पर फिर भी बीवियों की आदत नहीं जाएगी बोलने की। ये क्या बात करता है यार। मतलब टोकना है तो टोकना है, बोलना है तो बोलना है, सुनाना है तो सुनाना है। ये नहीं देखेंगे तबीयत ख़राब है तो कम बोले। तो इस चीज़ का मुद्दा उठाकर और थोड़ी मिमिक्री कर कर मैं उस पर प्रैंक करने वाला हूँ। तो दोस्तों आई होप आपको बहुत मज़े आने वाले हैं, बहुत फ़नी होने वाला है प्रैंक। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। चलिए रंजना के आने का वेट करते हैं, क्योंकि मैं ऑफिस से आ गया हूँ और अब वो आएगी, मेरे से बात करेगी, तो प्रैंक करते हैं। ठीक है चलो। धनिया नहीं लाए? दलिया जोर से बोलना। धनिया धनिया। अबे साले, तेरा तो गेम बजाना पड़े। भाई साहब भगवान, वैसे तो यार बीवियों का मुंह कहीं बंद होता नहीं है, पर तेरा ये जो गला जो चौक हो गया है ना, इसकी वजह से तू कम बोल रही है ना, मेरे दिमाग को बहुत शांति मिल रही है। गला गीला कर लो भी आवाज निकलेगी। ऐसा लगा तुमने बोला ना धनिया, मेरे को ऐसा लगा यार सनी देओल की आवाज सनी देओल नहीं, सुनील शेट्टी की आवाज आ रही है। ऐसा मजाक में तोड़ा, ठीक है? गला खराब है तो ये नहीं कि तुम मजाक उड़ाओ। अंजलि वाला डायलॉग बोल दो, अंजलि। मजाक में तोड़ा नहीं। अंजलि तो किसी और की हो नहीं सकती। कौन सा डायलॉग है, मुझे तो ध्यान भी नहीं आ रहा। मैं किसी और का हो जाऊँ या हो नहीं सकता, तो किसी और की हो जाए, मैं किसी होने नहीं दूंगा। दुनिया से तुझे चुरा लो, खुद को बेकरार कर लो। कंट्रोल। मेरी तबीयत खराब है, अगर मेरा गला खराब है तो तुमने ये मतलब है कि तुम मजाक उड़ाओगे? अरे यार मजाक नहीं उड़ा रहा, मजे ले रहा हूँ यार, थोड़ा सा क्या दिक्कत है। देख तू इसको समझ, हेड पंप। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? हैंड गदर। हाँ। अशरफ अली। सन्नी देओल की आवाज लगेगी। पापा परेशान मत करो तुम, मेरे वैसे मेरे अच्छा एक बार ऐसा बोल दे, पापा। ये क्या है? बोल ना। हटो ना। तेरी भाषा आवाज तो चूहे जैसी हो गई है। अच्छा ये बता, दवाई क्यों नहीं पी तूने? है पी है यार, उसको पता नहीं पीने से और पता नहीं क्यों गले बिल्कुल ही बंद हो गया। कुछ गरम गरम चीज से सिकाई क्यों नहीं करती है? करिए यार, एकदम तो थोड़ी ना सही हो जाएगा। हटो, पिए इसको, ऐसे नहीं कि चाहे जब पी लो। पी है तूने अभी दोपहर में? पी थी? पिए। फिर तो एक ही तरीका है, सुन। मजाक मत उड़ाओ मेरे गले का, देख लेना पर तुम्हारी कभी कोई बात होगी ना, देख मैं भी ऐसी मजाक उड़ाऊंगी। भैया तू बोले मत, मेरी वजह से और तेरा गला चौक हो जाता है। तुमने और बुलवाया तो बिल्कुल ही आवाज बैठ गई है। तो हो तो रहा है, दिखाई नहीं तेरा? हो तो रहा है मतलब हो तो रहा है। पता मम्मी का फोन आया था, मम्मी घबराती नहीं हो भाई, समझ में नहीं आ रहा उनको मैं क्या बोल रही हूँ। जैसे तेरा गला बैठा हुआ है, मुझे जरा 5 का टेबल सुना। सुना ना। पागल पागल। अरे बोल, सुना तो सही। क्या कैसे आवाज आएगी? नहीं तो गले में दर्द हो रहा, पर तो बुलवाओ मत फालतू, तुम परेशान कर रहे हो मुझे। बंद करो हाथ जोड़ के। मैं बच्चा हूँ क्या जो 5 का टेबल सुनाओ? हाँ नहीं।
पागल हो क्या? मैं जब 5 का टेबल सुनाऊं तुम्हें फालतू में? तुम दिमाग मत खराब करो। कुछ मुझे ऐसी आवाज में सुनना है ना। कुछ अगर खाना है पीना है तो बोलो, ठीक है? परेशान मत करो। अरे चाय पी, अदरक वाली चाय। चाय पी ली भाई, कितनी बार पीऊं? चाय से नहा लूं क्या? पूरा दिन चाय चाय पीती रहूं क्या? अब सही होगा तो हो जाएगा। सिकाई भी कर ली, दवाई भी खा ली, अब धीरे धीरे नहीं सही होगा कि एकदम ही सही हो जाएगा। सुनील शेट्टी की तरह गुस्सा क्यों कर रही है? अरे नहीं कर रही सुनील शेट्टी की तरह से एकदम। दोस्ती मेरी माँ। अरे बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो तो। ज्यादा मजाक नहीं उड़ा रहे, बस बहुत हो गया, ठीक है ना? 2 ही बार तो बोला सुनील शेट्टी की तरह आवाज लग रही मजाक उड़ा रहे हो फालतू में। है। तो 5 का टेबल सुना। टीचर बन रहे हो ज्यादा, मैं डुग्गू हूँ मुझे। सुन, अब मैं तो बताऊं तेरी ये जो आवाज है ना वो कैसे सही होगी। एक हॉट और गरम किस चाहिए तो मैं कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। बताऊं, किस कर। अरे चले जाओ ना यार तुम। तेरी सारी जो मैं, इन्फेक्शन हो जाएगा, तुम्हारा भी गला खराब हो जाएगा। हट जाओ। अरे मोए तो कछू ना हो तो चल आजा। तुम पागल पागल हो क्या? अबे अपन तो स्टील बॉडी है अपन की तो। अच्छा, अरे चलो तुम्हारी स्टील बॉडी निकल जाओ यहाँ से लेके अपनी। मैं कह रहा हूँ सही बता रहा हूँ, जो 1 मिनट वाला स्मूच किस होता है ना, फ्रेंच किस, बिल्कुल भी सांस हम बाहर से लेंगे ही नहीं, एक दूसरे की सांस लेंगे। कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लौटा, ये अश्लील है ये लोंडा। पागल पागल क्या? अरे नहीं हो रहा मुझे कुछ यार, जब मैं कह रहा हूँ कि खुद की गर्मी दूंगा ना तो अपने आप गले में सिकाई हो जाएगी। आजा, तेरा गला सही कर दूंगा मैं, सही में। खांसी आ जाएगी क्या? अच्छा खांसी आ जाएगी तो खांसी आ जाएगी, पहले तू खांस ले पहले, फिर किस करेंगे। चल। नहीं। आवाज भी तेरी इन्होंने कर लिया। ला तेरी आवाज सही करूंगा। नवीन प्रसाद मत। रोक लो, रोको। पागल पागल हो गई, दिमाग खराब कर रखा है। आजा, हटो ना। मैं कह रहा हूँ कल लेके सही बता रहा हूँ, तेरा गला सही हो जाएगा। मेरे किस की गर्माहट से तेरा गला सिक जाएगा, सिकाई हो जाएगी अंदर तक। मत करो ना, परेशान जाओ यहाँ से। मैं तेरा गला सही करने के चक्कर में हूँ। गजब टूबीबाज आदमी। अरे मत करो सही यार, मुझे नहीं करना, सही हो जाएगा सही अपने आप। डुग्गू भी यूँ कह रहा था, पापा पता नहीं कैसी मम्मी की आवाज हो गई, मम्मी ऐसे कर रही है। पता है वो हंस रहा था। डुग्गू अगर मम्मी ऐसे बोल रही है, डुग्गू कह रहा था मम्मी की आवाज से मुझे डर लग रहा है। परेशान मत करो ना। एक क्या गधे की तरह रह रही है। बेकार। प्यारी समझ गई। डुग्गू भी तेरी आवाज के बारे में मालूम है क्या कह रहा? पापा मम्मी की आवाज सही करवा दो ना, मम्मी की आवाज सुन के ना मुझे चुड़ैल जैसी लग रही है। मम्मी ऐसे बोलती है, रोटी खाएगा। ज्यादा नहीं परेशान कर रहे हो मुझे ज्यादा आ रहा है। डुग्गू को डर लगा था तेरी आवाज से, तू पीछे से बोल रही थी ना तो डुग्गू का सुन ले मेरी बात, किस करवा ले, तेरा जे गला सही हो जाएगा। ना दवाई से सही होगा ना कुछ, किस करवा ले, सही मैं बता रहा हूँ। ये भगवान क्या जुल्म है। तुम कहा कि तुम वो डॉक्टर हो, कोई वैद्य हो, हकीम हो, या फिर एक तरीका है, मतलब दवाई कुछ नहीं कर पा रही, शिकायत से मतलब कुछ परसेंट असर पड़ा है, तो मैं किससे बिल्कुल सही हो जाएगा। हाँ? ऐसा क्या तुम्हारा जादुई किस है? देखो जो कुछ भी ये सब जो रोमांस के तरीके या फिर वो सब जो तरीके तुम समझ रही हो ना खपा खप के, कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लौटा, ये अश्लील है ये लोंडा। इन सब से ना बॉडी में हीट पैदा होती है, हीट, तुम अपनी गर्मी। उस हीट और गर्मी से तेरा गले की जो वो ठंडक है, जो खकार है, जो भी है जिस वजह से हो रहा है, वो सब बाहर निकल आएगी। ठीक है, तुम जाओ अपनी हीटर लेकर गए यहाँ से। गजब बेइज्जती है। और सुन, सबसे बड़ी बात मैं तो ये बताऊँ, अगर नहीं चाहिए किस तो फिर एक शाम को चलते हैं बार में और एक एक टकीला शॉट मारते हैं, मस्त प्लान है। तब तेरा सही हो जाएगा। दारू से सही हो जाएगा, सही बता रहा हूँ। सुन ले, बस चाट लिया तेरी नी दिमाग चाट लिया, दिमाग चाट लिया। दोस्तों अब मैं इसका और नहीं बुलवा सकता, नहीं तो बेचारी की आवाज और बैठे प्रैंक कर रहा था। गुस्सा तो नहीं है कि मेरी आवाज
मेरी आवाज का भी मजाक बनवा दी तुमने। अरे प्रैंक किया है। अरे तुम निकलो यहाँ से। मैं सोचा और कोई प्रैंक करूंगा, चिल्लाएगी, गुस्सा करेगी तो और ज्यादा इसकी तबीयत खराब। मैं सोचा प्रैंक कर दूं, तब भी दुखी हो रही हो क्या? दारू पिएगी? दोस्तों आज टिल्लनिया डोकरी बन गई है। डोकरी नहीं हूँ, ठीक है, गला खराब है। गला खराब है। अच्छा एक बार आवाज तेरी पता नहीं ढंग से आई है कि नहीं आई, तो एक बार दोस्तों को हाय बोल दे। हाय। ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। हाय तो निकल रहा है बस। हाय जब वो वाला हाय नहीं बोल रही है, हाय मर गई। चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय। वीडियो को दबा के लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। पता नहीं आपको पसंद आएगी नहीं आएगी वीडियो। मैंने प्रैंक इसीलिए भी कर दिया क्योंकि पता तो चले कि बेचारी भाभी, आपकी भाभी बीमार चल रही है इस टाइम पे। चलिए बाय।